नमस्कार रंजना पाटील ठाणे डेली न्यूज मध्ये आपले सर्वांचे हार्दिक स्वागत करते आपल्या शहरातील घडामोडी आताच आमच्या चॅनलला लाईक सबस्क्राईब जरूर करा सर्वात पहिले आपल्या मोबाईल वर आणि आझाद नगर मध्ये कचरा टाकण्याच्या वादातून एका युवकला जबरदस्त मारपीट युवक, युवक गंभीर जखमी चला तर पाहू या ठाणे डेली नूज हमेशा एक पाऊल पुढे नितेश परबो और उनके वाइफ उधर हमेशा मेरे घर के सामने कचरा कचरा कुछ भी फेंक देते दे थे तो मेरे वाइफ बोले कि इधर नहीं फेंकने का अभी कचरा कुंडी का हमेशा गाड़ी आता है उधर फेंक देने का डाल देने का उसके बाद उसने गाली गलांच किए और उसके बाद फिर मेरा भतीजा शाम को बोले अरे तुम फयान हो के क्यों गाली दे रहे हो मेरे चाचा नहीं है आने के बाद कि तुम आप कुछ भी बोलो तो उसको बोलता है तुम क्यों होते हो बोलने वाला तुम्हारा चाचा है तुमको मैं मारूंगा ऐसा करूंगा ऐसा धमकी दिया तो बोलता है कि मैं तुम्हारा देख लूंगा फिर उसके बाद क्या किया उस दिन कुछ नहीं हुआ फिर रात में मैं आया तो उसके बाद फिर कुछ बात नहीं किया मैं उसके बाद फिर मैं कुछ नहीं फिर बाद में जब काम करके दूसरे दिन वापस आया तो मेरे को उसने रोड पे पहले ही से ठाड़ था जैसे मैं गाड़ी से उतरा मैं सर्दी का थैली लिया था घर पे पकड़ाया उसे मेरे को ऊपर सीधा ये माथे पे वार किया तो मेरा भतीजा पहुंचा पीछे से वो पकड़ने लगा देखिए वो ऐसा कर रहे हो उसको फिर प्रभु और इतेस दोनों मिलके उसके इसके जबड़े पे मारना चालू कर दिया और उसके बाद फिर उस राड भी कुछ लिया था या डंडा लिया था मैं देखा नहीं बाहर उसके पे भी इधर मारे अरे भतीजे क्या हुआ है भतीजे का इधर से जबड़ा टूट गया है डॉक्टर सर बोले तीन प्लेट लगा इस पुलिस पुलिस क्या किया अभी तक कुछ किए नहीं है मैं गया रिपोर्ट भी किया सेंटर में भी दिखाया तो वहाँ पे जवाब मिला मेरे को तो मैं फिर लेके बॉम्बे जा रहा था तो कल्याण से उसको दर्द ज्यादा चालू हो गया था कल्याण ने फिर उसको सब लोग बोलने लगे अरे इसको नहीं लेके जाओ इसका हालत बराबर नहीं है तो गिर बार बार उस सीट पर से नीचे गिर जा रहा था लौटने लगा था उसको दर्द ज्यादा था इधर से टूटा था फिर उसको मैं डोम्बे वाली में उतारा फिर वहां मैं बॉम्बे लेके जा रहा था डोम्बे वाली में उतारा फिर उसको लेके एक जगह आया हॉस्पिटल में रिक्शा वाले छोड़े तो जवाब दिए फिर उसके बाद में और आगे लेके आया तो उधर एक क्लिनिक था मैं बोला दवा दे दो बोलते नहीं ये पुलिस केस है आपको हॉस्पिटल में जाना पड़ेगा मैं बोला हॉस्पिटल से मेरे को जवाब मिल रहा है मैं, एक पे मैं बोला क्लिनिका हैस्पिटल तो तो है तो मधुसूदन करके हॉस्पिटल में लेके आया तो उसने फिर भी कम नहीं लिए बोले पहले तुमको मानपाड़ा पुलिस स्टेशन जाना पड़ेगा लेटर मैं लिख के देता हूँ उसके बाद में बात करूंगा फिर मेरे को लेटर दिए मैं मानपाड़ा पुलिस स्टेशन भी गया तो वहाँ पे बोले तुम्हारा एक नंबर लग रहा है उल्लास नगर में तुम वहाँ पे हो करो तो मैं यहाँ फिर मधुसूदन में दिया उनको रिपोर्ट तो बोले कि ठीक है वहां पे आप बोले हो ठीक है मैं एडमिट करता हूँ आपको वहाँ पे कम वो हुआ था सेंटर उन्टर दिखाए हो अभी फिर क्या उसके बाद उसको क्या लगाया जाएगा अभी उसको वही ऑपरेशन हुआ तीन प्लेट इधर डाले हैं अभी इधर से टूट गया है बता रहे हैं इधर वो हुआ है इधर शायद हुआ है तो तीन प्लेट बता रहे हैं है बैठा है क्या नाम है आपका? मेरा राम बाबू और अमर सिंह यादव ये मानने वाले प्रभु गुप्ता नीतेश गुप्ता